नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है निखिल और आप जुड़े हैं मेरे साथ मेरे YouTube चैनल पर। आज हम बात करेंगे मेरे कंप्यूटर पार्ट्स के बारे में जो मैंने इस्तेमाल किया अपना एक पीसी बिल्ड बनाने के लिए और जिसके अंदर मैं एडिटिंग भी करता हूँ और साथ में गेम्स भी खेलता हूँ, कभी कभी स्ट्रीमिंग भी कर लेता हूँ। तो आज हम जानेंगे इस वीडियो में क्या क्या चीज़ें लगी उस कंप्यूटर को बनाने में। सबसे पहला पार्ट जो कि मैंने इस्तेमाल किया अपने कंप्यूटर के अंदर वो है इसका प्रोसेसर, जो कि है Ryzen 7। जो दूसरा कंपोनेंट मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है वो है मदरबोर्ड, जो कि है Asus का X370F गेमिंग। जो तीसरा मैंने यहाँ पे कंपोनेंट यूज़ किया है वो है ग्राफिक कार्ड, जो कि मेन पावर होता है गेम्स खेलने के लिए। और यहाँ पे मैंने इस्तेमाल किया है NVIDIA का 1060 6GB वर्जन। स्टोरेज के लिए यहाँ पे मैंने एक 1 TB की हार्ड डिस्क ड्राइव लगाई है और एक 256 GB की SSD लगाई है, जिसके अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम और कुछ मेन सॉफ्टवेयर इंस्टॉल किए गए हैं। जहाँ तक कि पावर सप्लाई की बात है, मैंने कॉर्सर की 750 वाट की पावर सप्लाई लगाई है। आखिरी में जो पीसी केस है मेरे कंप्यूटर का वो है कूलर मास्टर का मास्टर लाइट 5 RGB केस, जिसमें 3 RGB फैंस भी लगे हैं। जो रैम मैंने इस्तेमाल की है अपने कंप्यूटर के अंदर वो 16 GB की DDR4 G-Skill रैम है, जो कि 3000 MHz पर क्लॉक्ड है। जो माउस मैंने यूज़ किया है वो है Logitech का G102, ये भी एक RGB माउस है। जो ऑपरेटिंग सिस्टम इस वक्त मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ वो है Windows 10। अब मैं आप लोगों से बात करना चाहूँगा इसकी असेंबली प्रोसेस की। जहाँ तक कि मैंने जब ये असेंबल किया मुझे ज़्यादातर कोई परेशानी महसूस नहीं हुई। हाँ, कुछ जगहों पर आपका हाथ हो सकता है अड़ जाए। और एक सबसे बेकार बात या फिर ख़राब बात जो मैं कहूँगा कूलर मास्टर की वो ये थी कि जो RGB फैंस इंक्लूडेड है चेसिस के अंदर उसकी तारें बहुत ही छोटी थी, जिसकी वजह से उसे मुझे डायरेक्ट पावर सप्लाई के साथ ही अटैच करना पड़ा, वरना मैं उसे मदरबोर्ड के साथ अटैच करके कंट्रोल कर सकता था। पीसी बिल्ड बनाने में मेरे को कम से कम 4 घंटे का समय लगा। इसमें मुझे सबसे बड़ी सहायता जो मदरबोर्ड का मैनुअल था उससे मिली। तो ये थी सारी जानकारी मेरे कंप्यूटर बिल्ड के बारे में। अगर आप कोई सवाल पूछना चाहते हो तो कमेंट में ज़रूर लिखें। आपको ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।